मैम आप अलीगढ़ से ही हैं? जी। आपको जो है क्या क्या दिक्कत थी? पैरों में दर्द था, ये टांगों में, जांघों में कमर में दर्द दर्द था। अब कैसा है आपका? पहले से मुझे बहुत राहत है। कितने साल से आप परेशान थी? 10-12 साल हो गई। 10-12 साल से परेशान थी आप। किसी ने ऑपरेशन बोला था आपको? जी नहीं। नहीं। आप कमर में दर्द है इस टाइम? नहीं हाथों में? नहीं, वैसे कहीं गर्दन नहीं। घुमा के देखो, नहीं पेट में दर्द तो नहीं? जी नहीं। तो जो लोग आपको वीडियोस देख रहे हैं, जो लोग इतनी दूर से आने में थोड़ा क्वेश्चन डाउट करते जी। हैं या बहुत दिमाग में सवाल जवाब होते हैं, तो आप उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? मैं ये कहती हूँ कि ये सब यहाँ पे ही दिखाएं लोग बाग। मुझे बहुत आराम मिल रहा है। इससे पहले मुझे बैठा नहीं जाता था, कमर में बहुत दिक्कत होती थी, रोती थी। मैंने बहुत जगह इलाज करा लिया पर मुझे कोई कहीं से फायदा नहीं मिला। यहाँ से बहुत राहत है मुझे, बहुत।